जय माता दी हर हर महादेव मैं विनोद नेगी और आप देख रहे हैं YouTube चैनल शिव शक्ति की भक्ति ब्लॉग आपको सबसे पहले हमारे सनातन धर्म का पवित्र उत्तरायण पर्व की बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामनाएँ तो साथियों जैसे कि आज से फिर एक बार फिर से शादियों के लग्न बोलते हैं यानी शादियों के दिन शुरू हो चुके हैं और हम आए हैं हरिद्वार के हरिपुर में जहाँ पर एक बालक की शादी है और यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं हमारी मांगल टीम भी यहाँ पे पहुँची है तो दोस्तों यहाँ पे आज जैसे कि मंगल स्नान का जो प्रोग्राम है ना तो मैं आपको बता दूँ मंगल स्नान ये होता है कि अगर जिसकी शादी हो रही होती है ना अगर लड़के की शादी है तो उसको मंगल स्नान में यानी साक्षात विष्णु स्वरूप में बनाया जाता है और अगर लड़की की शादी है तो उसको लक्ष्मी स्वरूप में बनाने की पूरी कोशिश हमारे धर्म में और मंगल स्नान के जो कार्यक्रम होते हैं उसके अनुसार किया जाता है यहाँ पे आप सामने देख सकते हैं एक बहुत बड़ा आश्रम भी है तो ये आश्रम पे भी मैं आपको ले चलूँगा आप सभी से निवेदन है कि अगर आप अभी भी यूट्यूब चैनल शिव शक्ति के भक्ति ब्लॉग को ना सब्सक्राइब नहीं कर पाए तो इस चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब वीडियो को कर दीजिएगा लाइक और कमेंट सेक्शन में जय माता दी हर हर महादेव ज़रूर लिखेगा और यहाँ पर जैसे कि आज मांगलिक कार्यक्रम जो मंगल स्नान का है इसमें तमाम आपको मैं अपने पहाड़ी संस्कृति अपना उत्तराखंड की संस्कृति के अनुसार जो शादियाँ होती हैं ना वो चीज़ें मैं आपको दिखाने दिखाऊंगा और जो पोशाक देख सकते हैं मांगल टीम की एकदम से अपने पहाड़ी पोशाक में आज आए हैं पहली बार मैंने भी इस पोशाक में अपने मांगलिक टीम को देखा है तो आपको भी हम दिखाने की कोशिश करेंगे और ले चलेंगे आपको मांगलिक प्रोग्राम में यानी मंगल स्नान में तो सच में ना आज की वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है बहुत ही मज़ा आने वाला है बस आपको थोड़ा सा समय देना होगा और वीडियो में बने रहना होगा तो आइए चलते हैं

मंगल स्नान के बाद में दूल्हा जब तैयार होता है तो किस रूप में दिखता है आप इन पंक्तियों को गौर करके सुनिएगा भगवान विष्णु का आपको वो स्वरूप नजर आएगा अगर आप गौर करके इन पंक्तियों को सुनते हैं तो